हेलो फ्रेंड, जैसे कि देख पा रहे हैं आज मेरे पास है होंडा की क्लिक। और आज इसमें जो है इसके गियर बॉक्स में बहुत ज़्यादा साउंड हो रहा है। तो सबसे पहले आपको सेल्फ स्टार्ट करके आपको दिखाते हैं कहाँ से इसका एक्चुअल प्रॉब्लम है। उसके बाद इसके क्लच कवर खोलेंगे और आपको फाइंड आउट करके बताते हैं कैसे प्रॉब्लम है और कहाँ से इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों फाइनल गाड़ी को स्टार्ट कर दिया और देख पा रहे कुछ अजीब तरह से साउंड कर रही है गाड़ी। तो इसका क्लच कवर खोलते हैं, फिर आपको हम फाइंड आउट करके दिखाते हैं कहाँ से एक्चुअल प्रॉब्लम है। तो इसके सारे बोल्ट को ओपन करके इसको हम बाहर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे इसका एक बोल्ट लगा हुआ है, एक इस जगह पे एटम का बोल्ट लगा हुआ है और सारे बोल्ट को मैंने ओपन कर लिया है। तो इसको खोलने के बाद आपको हम आगे का प्रोसेस बताते हैं। तो दोस्तों ये बाहर निकल गया है। तो दोस्तों इसका देख पा रहे बेंडिक्स कवर का ये जो क्लच कवर बाहर निकल चुका है। और यहाँ पे तो दोस्तों इसके जो क्लच का कटोरा है इसको ओपन कर लेते हैं। उसके बाद आगे का प्रोसेस आपको बताते हैं क्लच शू में इशू है या फिर इसके बेंडिक्स ड्राइव में प्रॉब्लम है। तो इसको ओपन करने के बाद देख पा रहे ये खुल गया। अब इसको हम बाहर लेके आपको हम दिखाते हैं। तो दोस्तों इसको हम इस तरह बेल्ट को प्रेस करेंगे और देख पा रहे हैं ये बाहर हमारा निकल गया आसानी से। और मेन जो हमारा साउंड का जो है प्रॉब्लम इसी में है। और देख पा रहे इसमें कितने ज़्यादा स्क्रैच पड़ गए हैं इस जगह पे और इसका पार्ट्स भी इस तरह से टूट गया है। तो इसमें एक्चुअल फाइंड आउट होता है। तो दोस्तों इसको हीट करके इसी में जो एक्चुअल हमारा जो प्रॉब्लम है और यही से साउंड कर रहा है। तो इसको हम ओपन कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं इसके अंदर से ही प्रॉब्लम है, कुछ टूट गया होगा। तो दोस्तों देख पा रहे हैं इसको जो खोलने के बाद जो एक्चुअल प्रॉब्लम सामने आया, इसको देख पा रहे पूरा फैला चुके हैं। और साउंड जो था इसी से था। ये जो देख पा रहे जो होंडा क्लिक, होंडा एक्टिवा और जितनी भी ये अदर स्कूटर होती है सब में इसी तरह से प्रोसेस बना होता है। ये जो स्प्रिंग के बीच में ये बुश फंसता है यही टूट गया था। और प्रॉब्लम इस जो साउंड का था कंफर्म हो नहीं पा रहा था कि गियर बॉक्स का साउंड है या फिर क्लच का साउंड है। तो एक्चुअल इसमें जो प्रॉब्लम था यही प्रॉब्लम था, इसका बुश टूट गया था। तो अभी जो है पार्ट्स अवेलेबल नहीं है। जैसे ही पार्ट्स अवेलेबल होगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। और जो भाई ये स्कूटर से जो इंटरेस्टेड हैं, जिनको वीडियो चाहिए वो वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। इसका नेक्स्ट पार्ट का वीडियो हम बना देंगे। तो ये सिर्फ आपको अपडेट देना था कि अगर आपके गियर बॉक्स में साउंड हो तो ये ज़रूरी नहीं है कि आपके जो गियर बॉक्स का बैरिंग ही टूट गया हो। या सबसे पहले इसके जो क्लच साइड खोलें और ये जो बेंडिक्स ड्राइव होता है और क्लच शू होता है, क्लच होजिंग होता है, इन सबको खोल के देखें और देख पा रहे बहुत ज़्यादा स्क्रैच हो गया इसको, जो बहुत ज़्यादा टाइम टूटा हुआ में रन हो गया। और कोई मैकेनिक भाई इसको ओपन किए थे, जो इसके ओपन करने के बाद ये जो बुश यहाँ पे अभी अवेलेबल नहीं, खोल के कहीं रख दिए होंगे। ये इस तरह से यहाँ पे अटैच होता है और इसके अंदर यहाँ पे लॉन्ग बुश लगा होता है, जो बुश अभी यहाँ से निकल चुका है। इसी से साउंड था। और आपको हम बाइक के पास ले चलते थे किस जगह पे वहाँ पे कैसे घिस चुका है। तो दोस्तों देख पा रहे बहुत दिनों से इस तरह से टूटा हुआ रन हुआ, जिसके कारण से इसके जो साइड पल्ले में भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्क्रैच हो गया और इसके हॉजिंग में भी बहुत ज़्यादा स्क्रैच हो गया। तो जैसे इसका पार्ट्स अवेलेबल होगा हम नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे और एक्चुअल इसके देखते हैं। और यहाँ पे देख पा रहे गियर बॉक्स का बैरिंग एक जरा से ख़राब नहीं, एकदम बढ़िया है। और इसके व्हील भी प्रॉपर मूव हो रहे हैं। तो इसके गियर बॉक्स से कोई लेना देना नहीं, उधर एकदम प्रॉपर है। जो साउंड था इसका सिर्फ क्लच हॉजिंग और क्लच शू में था। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।